ਤਾਂ ਬਿਨਾਂ ਡਰਾਈਵਰ 78 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਚੱਲੀ ਮਾਲ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਅਪਡੇਟ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ DRM ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਠੂਆ ਦੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 5 ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੁੱਲ 6 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਹੁਣ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨਾਂ ਇੱਕ ਮਾਲ ਗੱਡੀ 78 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਬਿਨਾਂ ਗਾਰਡ ਅਤੇ ਬਿਨਾਂ ਡਰਾਈਵਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਦੀ ਸਪੀਡ ਜੋ ਹੈ 70 ਤੋਂ 80 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਨੂੰ ਦਸੂਹਾ ਦੇ ਉੱਚੀ ਬਸੀ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ ਤਾਂ ਜੋ ਇਸ ਦੀ ਸਪੀਡ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉੱਚੀ ਬਸੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਪੈਸੇਂਜਰ ਗੱਡੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਇਸਦੇ ਇੰਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਜਨ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਇਸਦੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜੋ ਹੈ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ 6 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ 78 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਕਠੂਆ ਤੋਂ ਦਸੂਹਾ ਉੱਚੀ ਬਸੀ ਤੱਕ ਬਿਨਾਂ ਡਰਾਈਵਰ ਬਿਨਾਂ ਗਾਰਡ ਤੋਂ ਇਹ ਮਾਲ ਗੱਡੀ ਪਹੁੰਚੀ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਇਹ ਮਾਲ ਗੱਡੀ ਉੱਥੋਂ ਰਵਾਨਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਡਰਾਈਵਰ ਬਿਨਾਂ ਗਾਰਡ ਤੋਂ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਜੋ ਹੈ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ DRM ਦਾ ਆਇਆ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਸ ਸਮੇਂ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਨੂੰ ਟਰੇਸ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਲੋਜ਼ਲੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਡੀਰੇਲ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਲਾਈਨ ਤੋਂ ਉਤਾਰਨ ਦੀ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਪਰ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਕੋਲ ਲਗਾਤਾਰ ਅਜਿਹੇ ਇਕਵਿਪਮੈਂਟ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹੁਣ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਦੋਂ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਈ ਗਈ, ਕੁਝ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰੇਲਵੇ ਦੇ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਈ ਤਾਂ ਇਸ ਟ੍ਰੇਨ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹੁਣ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ 6 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਠੂਆ ਦਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਇੰਜਨ ਬੰਦ ਸੀ ਅਤੇ ਡਰਾਈਵਰ ਹੇਠਾਂ ਉਤਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਦੇ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਠੂਆ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਦਸੂਹਾ ਦੇ ਉੱਚੀ ਬਸੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਰੇਲਵੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। इसके कारणों का पता करने के लिए रेलवे बोर्ड ने एक उच्च स्तरीय जांच बिठाई है। जांच के सभी मेंबर आज कठुआ में इंक्वायरी कर रहे हैं। जांच होने के पश्चात ही इनके कारणों का कुछ पता चल पाएगा। तो अभी तक ये पता चला है क्योंकि उसमें बताया गया था कि ड्राइवर जो चाय पीने उतरा था उसने जो ब्रेक हैंड ब्रेक थी वो नहीं खींची थी। जो आप बता रहे हैं चाय पीने उतरा था ऐसा नहीं है। ड्राइवर को वहाँ पे क्रू चेंज होने वाला था, क्रू चेंजिंग का था, चाय पीने वाली, और जो ये कह रहे हैं कि इंजन चालू था, इंजन चालू नहीं था, इंजन बंद था। यही तो अगर ये मालूम होता तो इंक्वायरी बिठाने की क्या जरूरत थी। इंक्वायरी इसीलिए बिठाई गई है क्योंकि कारणों का पता नहीं चल पाया अभी तक। प्रेशर के साथ गाड़ी चल पड़ी तो कारण कई हो सकते हैं। अब कारणों के लिए इंक्वायरी कमेटी है, वहाँ पर इंक्वायरी कर रही है और जल्द ही इनकी कारणों का पता चल जाएगा। लेकिन जहाँ गाड़ी रुकी थी वहाँ इंजन स्टार्ट थे? नहीं, वहाँ इंजन स्टार्ट नहीं थे। तो रोकने के लिए क्या क्या एफर्ट किए जा रहे हैं? रोकने के लिए एफर्ट हम लोगों ने पूरी प्लानिंग करी। हम लोगों का एक कंट्रोल रूम होता है, पूरा कंट्रोल सेंटर होता है जिसमें तरह तरह के कंट्रोल्स होते हैं। ट्रैक का कंट्रोल होता है, ऑपरेशंस का कंट्रोल होता है, सिग्नलिंग का कंट्रोल होता है, इस तरह के कंट्रोल्स होते हैं। तो हमारी सुबह टीम जैसे ही 5 बजे हम लोगों को पता चला कि ऐसी कोई इंसिडेंस हुई है, मैं और मेरी टीम सारे लोग कंट्रोल में उपस्थित थे उस समय और हम सभी लोग एक एक क्षण का उसको मॉनिटर कर रहे थे, साथ में उसकी वीडियो भी बनवा रहे थे कहाँ पर क्या है और सारी जो टेक्निकल डिटेल्स थी किस यार्ड में कितना ग्रेडियंट है, क्या कहाँ पर पॉइंट क्रॉसिंग्स हैं, कहाँ पर अपलाइन में गाड़ी है, कहाँ पर डाउनलाइन में गाड़ी है। तो इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करने के बाद में हम लोग उसको क्लोजली वॉच कर रहे थे और इस चीज़ का इंतजार कर रहे थे कि
गाड़ी की गति जो है थोड़ी धीमी हो, इसके बाद इसको अगर कहीं डीरेल करना पड़ जाए तो उसको कहाँ पे किया जाए। हालांकि हम लोग आश्वस्त थे कि शायद डीरेल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि कई चीज़ें हमने लोगों रास्ते में प्रयास किए हैं, एफर्ट किए हैं, हम लोगों ने रेल पर मिट्टी डाली है और भी कई तरह के व्यवधान गाड़ी के आगे पैदा किए हैं जिससे कि उनकी गति को धीमी हो। अंततः हम लोगों की जो टीम की जो मेहनत थी वो रंग लाई और हम लोग उस रेल को, उस ट्रेन को ऊंची बस्सी के आते आते उसको हम लोग जो है रोक पाए। सर आपने कहा था इंजन थी उसे रोकने के लिए स्लीपर लगाए गए? नहीं, रेल के स्लीपर ऐसे कोई नहीं बनाए गए थे, लकड़ी के कोई स्लीपर ऐसे नहीं बनाए गए थे। वो स्टेशन में होते हैं जो कि पहियों के नीचे लगाए जाते हैं, लेकिन जब एक बार गाड़ी चल रही वहाँ पर उसके बाद रेल की स्लीपर अगर लगाएंगे तो गाड़ी अपने आप ही डीरेल हो जाएगी, तो इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं करेगी। अभी तक जो जांच की गई है उसमें क्या कारण है? देखिए, इसमें किसी पे कोई एक्शन लिया जा रहा है? एक्शन बिल्कुल लिया जा चुका है, 6 लोगों को हम लोगों ने ऑलरेडी सस्पेंड कर दिए हैं और इसके आगे भी अभी कुछ जैसे भी कमेटी की रिपोर्ट आएगी उसके आधार पर जो भी लोग उत्तरदायी ठहराए जाएंगे उनके पर जरूर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसमें 6 लोगों में एक स्टेशन मास्टर हैं कठुआ के और एक पॉइंट्समैन है कठुआ के, दोनों LP और ALP हैं, 4 लोग ये हो गए। इसके साथ जो वहाँ के ट्रैफिक इंस्पेक्टर थे जिनका जूरिस्टिंग था TI और जो लोको इंस्पेक्टर होते हैं LI, इन 6 जनों को अभी जहाँ के भी होते हैं थे जहाँ पर जिनका भी जुरिक्शन था उन TI को भी, हाँ LP का मतलब लोको पायलट ड्राइवर ही बोलते हैं उसको, और सहायक लोको पायलट ALP उसको बोलते हैं। तो उन दोनों किलोमीटर गाड़ी चल चुकी थी, करीब 75-78 किलोमीटर के करीब गाड़ी चली है। कैसे लोग कह रहे थे बिजली के साथ इसको नहीं, वो क्या था कि जो ऊपर बिजली के तारों से हम लोग जो बिजली लेते हैं इलेक्ट्रिक लोको के लिए, चूंकि ये डीजल इंजन था इसके लिए उसको अगर ये इलेक्ट्रिक लोको होता तो शायद हम बिजली को बंद करके उसको रोक लेते, लेकिन इस केस में बिजली का ये डीजल का इंजन था इसलिए बिजली का तारों को हमने इसलिए बिजली बंद की उसमें, क्योंकि इन केस अगर हमें उसका कहीं पर प्लान्ड वे में अगर डीरेलमेंट करना पड़ जाए तो उसके बाद क्या होने वाला है नहीं पता था, कुछ डिब्बे उछल के ऊपर भी जा सकते थे, इसलिए हमने सावधानी बरतने के लिए उन बिजली के तारों की बिजली प्रवाहित को बंद किया था।